भाई साहब, अगर तुम घर वालों से नाराज होने की सोच रहे हो तो भैया मैं तुम्हें एक ट्रिक देना चाहता हूँ कि पहले खाना खा लो धाप कर, फिर नाराज हो। सुधरी की इतनी भूख लगती है ना तुम्हारी कसम, कल रात को इतनी भूख लगी मेरा बट मरोड़ा आ गया 2-3। ये पुराना घर वाला ना रहा भैया, अब पहुंचते भी ना है कोई मर। और मैं उनकी तरफ देख रहा हूँ तो गेट वेट लगा रहे हैं भैया की, और कुछ डिमांड ना कर ले। ये घर वाले ना, ये तो घर वाले लग ही ना रहा है भैया। भैया नाराज हो रहा होने का सिस्टम क्या, अब जो मिल रहा है दाल बाटी रोटी वो खाओ, जो है उसमें खुश रहो, बाकी तुम तुम्हारा जानो है।